السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ڈیجیٹل الیکٹرونکس میں آج ہم یونیورسل گیٹس کے بارے میں اسٹڈی کریں گے. یونیورسل گیٹس جو ہیں یہ ایسے گیٹس ہوتے ہیں جس سے ہم باقی گیٹس جو ہیں وہ بنا سکتے ہیں، یعنی ان کو استعمال کر کے باقی گیٹ بھی بنائے جا سکتے ہیں. تو اس میں ہم طریقہ کار دیکھیں گے کیسے ہم نے اس کو ڈفرینٹ گیٹس کو یونیورسل گیٹ سے بنانا ہے. یونیورسل گیٹس جو ہیں وہ دو ہیں، ایک ہے نینڈ اور ایک ہے نور. تو نینڈ اور نور گیٹ دونوں یونیورسل گیٹس کہلاتے ہیں. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ ہاؤ ٹو یوز نور گیٹ ٹو بلڈ اے نور گیٹ. نور گیٹ کیسے بنائیں گے ہم؟ تو اس میں جو ہے وہ ہم اگر ایک گیٹ لیتے ہیں نور گیٹ اور اس کے بی اور سی کو کمبائن کر دیں، اور بی اور سی کو کمبائن کرنے کے بعد ہم جو ہے ایک انپٹ اپلائی کر دیں اے، تو اس میں یہ ہوگا کہ جب ہم اے کی ویلیو زیرو رکھیں گے تو بی سی بھی اے کے برابر ہے اور اس کی ویلیو بھی اے ہی ہوگی. اور جب بی سی یعنی نور گیٹ کی دونوں انپٹ زیرو ہیں تو اس وقت آؤٹ پٹ ون ہوتی ہے، تو ہمیں کیو کی ویلیو ون مل رہی ہے. ان فیکٹ اگر ہم اے کی فارم میں دیکھیں تو اگر اے کی ویلیو زیرو ہے تو آؤٹ پٹ ہمیں ون ملے گی اس گیٹ کو استعمال کرنے سے. ایسے ہی اے کی ویلیو ون کریں گے تو بی سی کی ویلیو ون ون ہے. بی سی کی ویلیو ون ہو یا کوئی بھی ویلیو ان پٹ ون ہو جائے تو نار گیٹ کی آؤٹ پٹ جو ہے وہ ہمیں زیرو ملتی ہے. ٹھیک ہے، تو جب بی سی کی ویلیو ہم ون کریں گے تو ہمیں کیو کی ویلیو زیرو ملے گی. اور اگر ہم اے کے ریفرنس سے دیکھیں تو اے کی ویلیو جب ون تھی تو ہمیں آؤٹ پٹ زیرو مل رہی ہے. تو چونکہ اے کی ویلیو زیرو کرنے سے آؤٹ پٹ ون ہے اور اے کی ویلیو ون کرنے سے آؤٹ پٹ زیرو ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس ایک نور گیٹ ہے. تو یہ نور گیٹ جو ہے وہ ہم نے یوزنگ نور گیٹ بنایا، نارٹ گیٹ. ٹھیک ہے جی، نارٹ گیٹ ہے ہمارے پاس یہ، اور نارٹ گیٹ ہم نے نور گیٹ کو استعمال کر کے بنا لیا. ایسے ہی ہم دیکھتے ہیں کہ ہاؤ وی یوز نینڈ گیٹ ٹو بلڈ اے نارٹ گیٹ. تو کیسے ہم بنائیں گے؟ اس میں ہنٹ یہ ہے کہ اگر بی سی ٹوگیدر ہم اٹیچ کر دیں گے سیم سورس کے ساتھ تو اس صورت میں کیا ہوگا کہ ہمارے پاس اے کی ویلیو جو ہوگی وہی بی سی کی ہو جائے گی. اے کی ویلیو زیرو، بی کی ویلیو بھی زیرو، اور اسی طریقے سے اے کی ویلیو ون کرنے سے بی سی کی ویلیو ون ون ہو جائے گی. تو اگر ہم اے کی ویلیو زیرو دیتے ہیں اور بی کی ویلیو زیرو دیتے ہیں، یا ہم اینڈ گیٹ اور اس کے ریفرنس سے اگر بات کریں تو اینڈ گیٹ میں ہم نے دیکھا تھا تمام انپٹس ون ہیں تو آؤٹ پٹ ون، اور نینڈ میں کیا ہوگا؟ تمام انپٹس ون ہیں تو آؤٹ پٹ زیرو. تو جب تمام انپٹس ہم ون دیتے ہیں تو آؤٹ پٹ ہمیں زیرو ملتی ہے، اور کوئی ایک بھی انپٹ ہمیں اگر اس میں ہم جو ہے وہ زیرو دے دیتے ہیں تو آؤٹ پٹ ون ہوتی ہے. تو دونوں زیرو دیں گے تو آؤٹ پٹ ون ہوگی. اب اے کے ریفرنس سے اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں تو ایک ویلیو زیرو ہے تو آؤٹ پٹ ون، اور ایک ون ون ہے تو آؤٹ پٹ زیرو. تو یہ جو ٹروتھ ٹیبل ہے یہ شو کر رہا ہے کہ یہ ہمارے پاس نارٹ گیٹ ہے، یعنی اس کا فنکشن نارٹ گیٹ کا ہو رہا ہے. تو دوسرے لفظوں میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ نینڈ کے ذریعے سے نارٹ جو ہے وہ اس طریقے سے بنے گا کہ ہم نینڈ گیٹ کی دونوں انپٹس کمبائن کر کے ایک انپٹ دے دیں گے اور ہمیں آؤٹ پٹ اس وقت میں اپوزٹ ہو کر ملے گی. ٹھیک ہے جی، اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم نور کو یوز کر کے اور کیسے بنائیں گے. اب نور کو یوز کر کے اور کیسے بنے گا، اس میں یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہم نے نور گیٹ ہم نے بنا لیا، تو نور گیٹ کی آؤٹ پٹ کو اگر ہم انورٹ کر دیں تو وہ اور گیٹ کا فنکشن ہو جائے گا. کیوں؟ جب ہم نے اور پڑھا تو ہم نے دیکھا کہ اور کو انورٹ کرنے سے نار بنتا ہے، اور نار کو انورٹ کریں گے تو آؤٹ پٹ کو الٹا دیں تو اور بن جائے گا. تو ہم نار کر کے، یہ نار گیٹ ہے اتنا، اور اس کی آؤٹ پٹ کو اگر ہم الٹا دیں گے انورٹ کر دیں گے تو ہمیں آؤٹ پٹ جو ہے وہ اور کی مل جائے گی. باقی اس کو ٹروتھ ٹیبل سے بھی ویریفائی کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، ایکویشن کی فارم میں بھی ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ اے پلس اے، اس کے اوپر ایک بار لگائیں تو یہ بن جاتا ہے اور نور، اور اگر اور کی آؤٹ پٹ کو الٹا دیں یعنی اوپر ایک اور بار کر لیں تو یہ بن جائے گا اور.
तो अगर हम इसको देखते हैं तो ये डबल इन्वर्जन है, तो डबल इन्वर्जन से रिजल्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी ए प्लस बी डबल बार में कैंसिल हो जाता है, क्योंकि जीरो को उल्टाएंगे तो वन हो जाएगा, वन को उल्टाएंगे दोबारा से तो वो जीरो आ जाएगा, तो दोबारा से जीरो आ जाता है, तो इस वजह से डबल इन्वर्जन का कोई इफेक्ट नहीं होता। तो इसको रिजल्ट को जो है वो आप ए प्लस बी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नॉर गेट को इस्तेमाल करके आपने एंड बनाना है, तो कैसे बनेगा? तो इसके लिए हम ए की वैल्यू को इन्वर्ट करते हैं और फिर बी की वैल्यू को इन्वर्ट करते हैं और फिर उसके बाद उसको आपस में नॉर कर देते हैं, तो इससे जो है वो एंड का फंक्शन परफॉर्म होगा। इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं कि हमारे पास एक है ए वेरिएबल उसका बार प्लस बी वेरिएबल उसका बार, ऊपर हम उसको नॉर कर दें, तो जब हम ये चीज़ यूज़ करते हैं, यानी कि हमारे पास ए था ए बार, यहाँ से ए है ए बार आ गया, बी बी बार आ गया, तो ए बार बी बार आगे ये नॉर लगा हुआ है, तो ए बार बी बार को अगर आप प्लस करके ऊपर डबल बार करेंगे तो जब आप इसके ऊपर डिमॉर्गन ला लगाते हैं तो हमारे पास आ जाता है ए डबल बार डॉट बी डबल बार, तो जब हम ये डबल बार आप कैंसिल हो जाते हैं तो हमारे पास आ जाएगा ए बी, ठीक है। तो ये हमारे पास एंड का फंक्शन जो है वो परफॉर्म कर रहा है, या क्वेश्चन के जरिए से मैंने देखा कि ये एंड का फंक्शन परफॉर्म हो रहा है। बाकी आप इसको जो है वो यहाँ से भी वेरीफाई कर सकते हैं कि हमें जो आउटपुट मिल रही है ए बी के, ये 0 0 से आउटपुट हमें 0 मिल रही है, और आउटपुट जो है वो सिर्फ वहाँ पे वन हो रही है जब दोनों आउटपुट वन हैं, तो इसको हम जो है वो कहते हैं एंड गेट। नेक्स्ट, नैंड अगर बनाना हो नॉर से, तो इसके लिए आसान एंड ये है कि आपने अभी जो एंड बनाया है उसकी आउटपुट को उल्टा दें तो नैंड बन जाएगा, ठीक है। तो सिंपल जो अभी हमने एंड फंक्शन पिछली स्लाइड में देखा है उसी को अगर आप इन्वर्ट कर देते हैं, नॉट कर देते हैं, तो हमारे पास जो आउटपुट है वो नैंड हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट, अगर हम नैंड के ज़रिए से एंड बनाना चाहें तो फिर कैसे बनेगा? तो अगर आप ए दो इनपुट्स को नैंड करते हैं और फिर एंड करने के लिए आप क्या करेंगे, उसको इन्वर्ट कर देंगे, तो सबसे पहले आपने नैंड किया और नैंड करने के बाद आपने जब नॉट किया तो ये फंक्शन परफॉर्म हो गया एंड का। तो नैंड के ज़रिए से एंड बनाने के लिए नैंड के आगे इन्वर्टर लगा दें, तो इन्वर्टर हमने ऑलरेडी स्टडी किया। इसी तरीके से नैंड से नॉर कैसे बनेगा इसको देख लें, तो इसमें भी इक्वेशन से भी हम सहारा ले सकते हैं कि हमारे पास ए बार और बी बार है, ए बार और बी बार है, इसको अगर हम आगे नैंड कर दें, नैंड करने का मतलब ए डॉट बी होल बार, तो इसके ऊपर डिमॉर्गन ला लगाते हैं तो हमारे पास बन जाएगा एक्स डबल बार प्लस वाई डबल बार, और ये बराबर होता है एक्स प्लस वाई के, ठीक है। तो टू स्टेप से भी वेरीफाई हो सकता है, और इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं कि ये जो सर्किट है डबल पहले नॉट करने का और फिर जो है उसको आप इन्वर्ट कर देते हैं, नैंड कर देते हैं, तो ये जो है वो और का फंक्शन परफॉर्म करेगा। अब नॉर अगर बनाना हो तो आर अभी हमने पिछली स्लाइड में देखा है, तो आर जो किया है उसी की आउटपुट को उल्टा दें, तो एंड जितना फंक्शन था, सॉरी एंड नहीं आर, इसमें जो है ये और का जो फंक्शन है उसको आप उल्टा देते हैं तो ये आपके पास नॉर का फंक्शन परफॉर्म हो जाएगा, ठीक है जी। तो आपने और किया, और के बाद आप उसको नॉट करेंगे तो ये नॉर बन जाएगा। अब हम इस चीज़ की समरी जो है वो देख लेते हैं, तो समरी में जो है वो एनी गेट, पहले तो ये लॉजिक गेट की डेफिनेशन, एनी लॉजिक सर्किट कैन बी बिल्ड यूजिंग नैंड गेट्स ओनली, ओनली नैंड गेट्स नीडेड, नैंड गेट्स के इक्विवेलेंट। नॉट बनाना हो तो आप कैसे बनाएंगे कि ए की वैल्यू को इन्वर्ट करके दोनों इनपुट को दे दें तो ये नैंड बन जाएगा। अगर आपको एंड बनाना है तो नैंड से कैसे बनेगा, तो आप नैंड करने के बाद इन्वर्ट कर दें, एंड बन जाएगा। आर बनाना है तो कैसे बनेगा, आर बनाने के लिए ए को पहले इन्वर्ट करें, बी को इन्वर्ट करें और देन आप इसको नैंड कर दें, ठीक है। और इसी तरीके से ये आपके पास और हुआ हुआ है तो और से नॉर बनाने के लिए आप उसको जो रिजल्ट आ रहा है उसको खाली इन्वर्ट कर दें,
ये नॉर बन जाएगा। यहाँ से हम एक चीज़ सिंपल ये भी देख सकते हैं कि बुनियादी तौर पे हमारे पास, हमने ये देखा था कि हमारे पास तीन गेट्स हैं, नॉर्थ और एंड। तो नॉर्थ और एंड को बनाने का तरीका समझ लें तो फिर काम ईजी हो जाएगा। नॉर्थ बनाने के लिए आप सिंपल और यूज़ करें, एंड यूज़ करें या नॉर यूज़ करें, आपने दो इनपुट्स को कॉमन करना है तो ये जो है वो नॉट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब नैंड जो है वो अगर बनाना है, एंड बनाना है नैंड से, तो पहले आप नैंड कर लें और वापस आउटपुट को इन्वर्ट कर दें, सिंपल आगे इन्वर्टर लगा दें, नैंड करके आगे इन्वर्टर लगा दें तो नैंड के आउटपुट को इन्वर्ट करने से वापस एंड आ जाता है। अब और बनाना हो नैंड से तो उस सूरत में पहले आप ए का बार, बी का बार और फिर जो है वो नैंड कर देंगे। यानी इसमें थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सर्किट होता है, तो ये एक आप यूँ समझ सकते हैं कि कंट्रास्ट चीज़ें हैं। आर बनाना हो नैंड से तो आपको क्या करना पड़ेगा, ए का बार, बी का बार और देन नैंड। तो ने आपको पहले ए बार को करना है फिर बी बार, ठीक है। तो आर बनाने के लिए नैंड से, यानी एंड का ऑपोजिट नैंड है, तो नैंड से आर बनाने के लिए आपको ये प्रोसीजर करना पड़ेगा। इसी तरीके से नेक्स्ट स्लाइड में हम ये देख सकते हैं कि अगर हम नॉर्थ से बनाना चाहते हैं तो उसमें भी नॉर्थ तो सिंपली आप इसको आप दो, एक इनपुट को दो में लगा दें, कॉमन कर दें इनपुट को। अब और से नॉर्थ से और बनाना है तो नॉर के आउटपुट को उल्टा दें तो और बन जाएगा। अब एंड बनाना है नॉर्थ से तो ये अपोजिट चीज़ है, इसलिए पहले आप ए बार और बी बार करें फिर आपस में नॉर कर दें। तो ये बिल्कुल सिंपल उसी तरह का सर्किट आ जाएगा जो कि हमने पिछली स्लाइड में देखा था कि हमने जब और बनाया था नैंड से तो पहले ए बार, बी बार और फिर आगे नैंड आपने लगा दिया। इसी तरीके से जब और के ज़रिए से एंड बनाएंगे तो पहले ए बार, बी बार और फिर आउटपुट के ऊपर आपने नार लगा देना। तो तकरीबन ये सर्किट को हम अगर विजुअली भी थोड़ा सा इसको याद कर लें रेफरेंस से तो भी इजीली हो सकता है। आर से नार से आर बनाना तो सिंपल नॉट लगाना पड़ेगा, या एंड से नैंड बनाना है तो सिंपल जो है नैंड से एंड बनाना है तो नैंड की आउटपुट को उल्टा लगाना तो सिंपल आ जाएगा। लेकिन जब अपोजिट गेट है, और से एंड बनाना हो, यानी नॉर से एंड बनाना हो या नॉर से एंड बनाना हो, तो उस सूरत में आपको पहले ए बार और बी बार और फिर अगर आगे वही सिंपल गेट लगाना पड़ता है। इस तरीके से आप इसको मुख्तलिफ जो सर्किट्स हैं या बेसिक सर्किट्स जो हैं, बेसिक जो गेट्स हैं यूजिंग यूनिवर्सल गेट्स कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। बाकी जो कॉम्प्लिकेटेड सर्किट होंगे आप इन्हीं सर्किट्स को जो है वो आगे यूज़ करते जाएँ, ठीक है। तो वो जो है वो बाकी सर्किट भी जो है इसे बनाए जा सकते हैं। आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।